वेलकम टू योग एंड हेल्थ। योग से जुड़ी वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल के नाम के सामने रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाइए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली अगली वीडियो भी आपको मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से आया हूँ प्राकृतिक चिकित्सालय महेंद्रगढ़ में। और पिछली बार जब मैं आया तो हमने जाना था कि प्राकृतिक चिकित्सा क्या है। डॉक्टर भंवर सिंह कसाना जी से आज हम जानेंगे कि प्राकृतिक चिकित्सा का ही एक अंग भाप स्नान क्या होता है और इसके फायदे क्या क्या हैं। तो सर, पहले तो आप बताइए कि ये भाप स्नान जो है ये क्या होता है। जी नमस्ते अरुण जी, आपने पीछे भी चर्चा की थी पंच तत्वों की चिकित्सा है। एक ये उसी जल तत्व चिकित्सा पर हम चर्चा करेंगे, जिसमें भाप स्नान आज के अब सर्दियों के मौसम में मुख्य जो चिकित्सा पद्धति हम जो देते हैं वो स्टीम बाथ के रूप में हमें इस पे वो देते हैं, कार्य करते हैं। और आपने पूछा कि ये कैसे क्या पर्पज क्या है भाप स्नान देने का। इसका अरुण जी, इसमें शरीर में जो टॉक्सिन का इकट्ठा हो जाता है उनको बाहर निकालने का भाप के स्टीम, जरिए। हाँ, रोम छिद्रों को खोलने के लिए तो स्टीम बाथ का प्रयोग करते हैं हम। और ये पंचकर्म में भी इसका बड़ा ही एक महत्व रोल होता है। जो स्नान के बाद स्वेदन जो क्रिया होती है, शरीर से रोम छिद्रों के द्वारा टॉक्सिन निकालने का, बाहर निकाल के टॉक्सिन मैटर बाहर निकालना, तो वो ही एक इसका मुख्य कार्य ये होता है। और उसको हम स्टीम, ये एक सुधरा हुआ रूप है स्टीम बाथ है। तो स्टीम बाथ में सर ये होता कैसे है, किस प्रकार से स्टीम आती है, इसमें कहाँ से क्या होता है, एक बार इसका पूरा हमें दिखाइए। जी अरुण जी, ये देखिए, एक ये स्टीम में केबिन होता है। हाँ जी सर। ये हमारे पास फाइबर का केबिन है, ये लकड़ी का बनता है और फाइबर का भी, फाइबर वाला है हमारे पास। और ये देखिए, इसमें हम पेशेंट को इसमें बैठा देते हैं, कपड़े उतरवा के बैठा देते हैं। और ये ऊपर देखिए, मैं आपको बताता हूँ सर। हाँ, मैं बैठता हूँ इसके अंदर। जी, आप बैठिए। आप सर, हमारे धर्मवीर सर आए हुए हैं, वो मेरी जगह आ जाए। एक बार क्वेश्चन आप पुट अप कीजिए सर जी। इसमें देखिए, कंफर्टेबल होके बैठे हुए हैं। कंफर्टेबल होके कपड़े उतरवा के इसमें बैठा देते हैं, इसको बंद कर देते हैं केबिन को। और इसके बाद, इससे पहले इसमें कुछ सावधानियां भी रखनी है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे हम। इसमें बैठा दिया, इसको कवर करने के लिए स्टीम न बाहर निकले उसके लिए कवर करेंगे। तौलिया लाएंगे, तौलिया लेकर इसको मैं दिखाता हूँ। हाँ, एक बार तौलिया सर। ये ऐसे तौलिया लेके और इसको ऐसे गर्दन के चारों ओर ऐसे लपेट देंगे, जिससे स्टीम बाहर न निकले। और तो कोई निकलने का कोई जरिया नहीं है, यहाँ से निकल सकती है, तो इसको हमने कवर कर दिया। और इसमें जो सावधानी वाल जो रखने होती है, इसको गिल्ले, ये तौलिया छोटा टॉवल है, इसको भिगो के और सर पे रखना होता है, क्योंकि ब्लड का जो टेम्परेचर होता है वो ऊपर की ओर फ्लो होता है। तो मस्तिष्क में मेन न्यूरो सिस्टम होता है, तो वो उन पे कोई मतलब रुकावट की वजह से वो उसे टूटने फूटने का डर न रहे, इसलिए हम सर को ठंडा रखना पड़ता है। और एक गिलास इसमें पानी पिलाना पड़ता है। पानी इसलिए क्योंकि पानी का इसमें निकास होता है, पानी को निकालते हैं स्टीम के द्वारा, रोम छिद्रों द्वारा। हाँ, पसीना निकलता है तो पानी कमी हो सकती है। जी जी। हाँ जी। तो ये इसमें देखिए, ये हमारे पास बॉयलर है उच्च क्वालिटी वाला। तो इसमें हम इलेक्ट्रिक भी है, ये इलेक्ट्रिक भी है और गैस से भी दे सकते हैं। ये बॉयलर होता है, ये डिजीज अकॉर्डिंग इसमें जो भी क्वाथ है वो डालकर इसमें, और इसमें ये पाइप होती है, स्टीम पाइप बोलते हैं जिसको, ये इसमें अटैच कर देते हैं और पेशेंट को बैठा के इसमें पसीने आएंगे और फिर इसके बाद लगा देते हैं। जी डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही अच्छा बताया कि कैसे स्टीम या भाप शरीर की जो टॉक्सिन होती है, जो गंदगी होती है, उसको बाहर निकालने के लिए काम करता है। तो मेरा प्रश्न ये है कि ये किस रोगी को ये स्नान नहीं देना चाहिए और किस रोगी के लिए सबसे उपयोगी है? जी, आपने बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पुटअप किया है धर्मवीर जी। धर्मवीर जी, देखिए, ये वैसे तो सभी रोगियों को, लगभग सभी रोगियों को दे सकते हैं। विशेषकर जो हार्ट वाले जो रोगी होते हैं उनको, उनके लिए निषेध रहता है। और उसमें देखना पड़ता है कि बीपी का कितना क्या है, उसके बॉडी कैसी है। एक रोगी और रोगी के साथ है, रोगी को
की बीमारी को भी देखना पड़ता है, रोगी की शारीरिक क्षमता को भी देखना पड़ता है। अगर कमज़ोर है तो कमज़ोर को भी हम नहीं दे सकते, हार्ट वाला पेशेंट है हार्ट वाले पेशेंट को भी नहीं दे सकते। और आपने पूछा कि किस रोगी के लिए ये उपयोगी है, तो ये सबसे ज़्यादा उपयोगी चर्म रोग में, चर्म रोग है, आर्थराइटिस है उसमें, और ये एस्थमेटिक जो प्रॉब्लम है उनके लिए बहुत ही उत्तम एक प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली है ये। तो क्या ये मोटापा में भी काम करता है या बहुत ही दुबला पतला है, दोनों स्थितियों में भी काम करता है या? जी, दोनों में करेगा। ये अगर फैटी है तो फैट रिड्यूस के लिए बहुत ही उत्तम विधि है, मैंने बताना भूल गया मैं। तो मोटापे में भी आप इसका मतलब बहुत ही एक अहम रोल रहता है। हम जो मोटापे वाले आते हैं, यहाँ पेशेंट आते हैं, तो उनको हम ये क्रिया मतलब हर तीसरे दिन हम करवाते हैं ये। और जो दुबले हैं उनके लिए भी बहुत उपयोगी है। वो इसलिए उपयोगी है क्योंकि इसमें अगर स्टीम देंगे हम रोम छिद्र जो टॉक्सिन का है अपने, इसमें डाइजेशन सिस्टम पे भी देखिए, इसमें अगर देंगे तो डाइजेशन सिस्टम पे भी एक इफेक्ट पड़ता है। और जो मतलब रोम छिद्र खुलेंगे, रोम छिद्र द्वारा भी ऑक्सीजन अवशोषित होती है अपने शरीर में। तो रोम छिद्र जब खुल जाएंगे तो जितना ऑक्सीकृत अपनी नाड़ियाँ होंगी उतना ही अपने शरीर की का आकार बढ़ेगा। जी डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही अच्छा बताया। एक मेरा ये कि भाप स्नान कितनी देर देना चाहिए, मतलब टाइमिंग क्या है इसका, या पेशेंट की डिजीज के अकॉर्डिंग टाइमिंग होता है या कॉमन टाइमिंग होता है? जी धर्मवीर जी, इसमें देखिए टाइमिंग का हमें वैसे कह नहीं सकते। इसमें 2 से 20 मिनट का वैसे टाइमिंग लिखा गया है, जो किताबों में जो महान प्राकृतिक चिकित्सक जो हुए हैं उन्होंने अपने पता नहीं वो कैसे क्या बताया उन्होंने, बाकी मैं ये नहीं मानता। आपका अनुभव क्या कहता है इसमें कितनी देर? इसमें ये होता है कि अगर कमज़ोर व्यक्ति है, कमज़ोर है, एक अलग अलग शरीर की अलग अलग कैपेसिटी होती है। शरीर की आपकी प्रकृति कुछ अलग है, अरुण जी की प्रकृति कुछ अलग है, तो एक टेम्परेचर आपकी बॉडी का एक जल्दी तेज हो जाता है, इनका थोड़ा धीमा होता है, मेरा कुछ और धीमा हो जाता है। तो उस अकॉर्डिंग ऐसे मान लो अलग अलग पेशेंट पे अलग अलग समय निर्धारित किया गया है। ऐसा कोई वो नहीं है, जितना मतलब आवश्यकता हो। बस इसमें हमारा काम पहले मैंने आपको बताया है कि शरीर से टॉक्सिन निकालने का कार्य होता है और वो पसीने द्वारा निकलता है, और पसीने निकालने का कार्य होता है इसमें। तो हम ये कह सकते हैं जुखाम खांसी इनके लिए बहुत अच्छा है सर्दियों में। तो क्या भाप स्नान बुखार के पेशेंट को भी दिया जा सकता है? जी, आपको मैंने पहले भी बताया है, एस्थमेटिक प्रॉब्लम में ये बहुत ही उत्तम क्रिया है, चिकित्सा क्रिया है ये, और बुखार में इसको नहीं दे सकते। अच्छी बात है डॉक्टर साहब, आपने बताया कि बुखार में ये स्टीम हम ले नहीं सकते। दूसरा, इसके बाद जैसे भाप स्नान पूरा होता है, इसके बाद अगली प्रक्रिया क्या होती है? भाप स्नान के बाद? हाँ, भाप स्नान देने के बाद इसमें तुरंत नहला दिया जाता है। नहला के और फिर इसमें जैसे स्नान करवा देते हैं। अगर नॉर्मल पेशेंट तो उसको ठंडे पानी से नहलाते हैं। देखिए शावर लगा हुआ है सामने, तो सीधा शावर चला देते हैं, सीधा इसे निकालते ही हम उस शावर के नीचे नहला देते हैं। और जो ये एलेप्सी वगैरह दौरे वगैरह आते हैं किसी को, तो उनके लिए हम इसमें बिल्कुल एकदम चिल्ड पानी रखते हैं, वाटर कूलर वाला पानी, तो वो मस्तिष्क पे डालते हैं और ये इसमें करते ही। और फिर उसके बाद बॉडी के टेम्परेचर को नॉर्मल करने के लिए हम यहीं पे मतलब बंद कमरे में और कंबल उड़ा के उसको बैठा देते हैं, ताकि उसके बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए। तो इसके निकलने के बाद आप सीधे पानी से नहलाते हो, तो ये कोई अपोजिट नहीं है कि आप यहाँ गर्म में रखते हो, वहाँ एकदम से ठंडे पानी से आप नहलाते हो, तो ये इस पे कौन सी थ्योरी विज्ञान काम कर रहा है? नहीं, देखिए इसमें जो कार्य हो रहा है वो शारीरिक कार्य नहीं हो रहा है। मैन तो इसमें हमारे पास काफ़ी पेशेंट आते हैं, काफ़ी आप जैसों का एक ये क्वेश्चन भी होता है कि जी इसमें पसीने आए हैं, पसीने आते हैं, हमें ठंडे पानी से नहला देते हो, तो हमें सर्द गर्म वगैरह का एक वाक्य जुड़ा हुआ है कि सर्द गर्म तो नहीं हो जाएगी जी, हम ठंडे पानी से नहीं होती है जी। हम सर्द गर्म वाले पेशेंट को ऐसे ही उसके सर्द गर्म ठीक करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें देखिए जो शारीरिक जो क्रिया हो रही है इसमें शारीरिक मेहनत नहीं हो रही, इसमें केवल बॉडी काम कर रही है, मतलब ये अपनी त्वचा काम कर रही है इसमें, और बाकी और जो ऑर्गन सिस्टम है वो एकदम स्थिर है। हाँ, स्थिर है। और
इसलिए इसमें ठंडे पानी से नहलाने का एक प्रावधान है। और जैसे जोड़ों के दर्द वाले में भी उपयोगी बताया मैंने, तो जोड़ों के दर्द वाला या एस्थमेटिक प्रॉब्लम वाला है उसके लिए थोड़ी सी हम रियायत बरतते हैं, उसमें थोड़ा गुनगुना पानी दे देते हैं नहाने के लिए। जी डॉक्टर साहब, तो ये तो बताया आपने कि भाप स्नान के बाद क्या प्रक्रिया होती है, उससे पहले क्या प्रक्रिया हो सकती है? भाप स्नान में पेशेंट आता है उससे पहले क्या हम कर सकते हैं कि मालिश लेने के बाद ही जरूरी भाप स्नान है या कोई और प्रक्रिया भी है? जी देखिए, वैसे तो इसमें जैसे चर्म रोगी होता है तो उसको तो संयन नहीं दे सकते, मालिश नहीं दे सकते, तो उसके लिए तो वैसे सीधे दे सकते हैं, बशर्ते कुछ नियम है इसके। तो जैसे खाली पेट हो, खाने के 4 घंटे बाद किया हुआ हो, या शारीरिक श्रम किया हुआ नहीं हो, जो शारीरिक श्रम करते ही तुरंत बाद नहीं दे सकते, या चल के आया है उसको नहीं दे सकते, जो शारीरिक एक्टिविटी जो होती है उसके बाद नहीं दे सकते इसको। और खाने का भी थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है। और तो क्या ये हमें सर्दियों में लेना चाहिए या गर्मी जैसे बहुत ज़्यादा होती है, पसीना अपने आप आते रहता है जी, तो क्या उसमें हम ले सकते हैं? हाँ जी, ये देखिए कुछ रोग होते हैं जो गर्मियों में स्वतः ही दिखाई दे जाते हैं और सर्दियों में नहीं दिखाई देते, तो हम उनको जैसे कुछ आकृति से भी पहचानना पड़ता है, कुछ तत्वों की कमी या अधिकता के कारण। तो जल तत्व की जो अधिकता है, शरीर में अधिकता है, तो उसको कम करने के लिए एक ये सर्वश्रेष्ठ कार्य प्रणाली है, मतलब श्रेष्ठ चिकित्सा पद्धति है भाप स्नान। तो ये गर्मियों में भी दे सकते हैं और सर्दियों में भी दे सकते हैं। मोस्टली सर्दियों में हमारा मौखिक अच्छा ये रहता है, भाप लगती है सर्दियों में, थोड़ी गर्माहट आती है। देखिए सर्दियों में, गर्मियों में तो वैसे ही पसीना निकल जाता है, शरीर का, बॉडी का टॉक्सिन वैसे ही पसीने द्वारा निकल जाते हैं, और जो गर्मी होती है गर्मियों में निकल जाता है, सर्दियों में नहीं निकल पाता है। तो हम इसके ज़्यादा बेटर ये सर्दियों की भी है। सर्दियों में कुछ लोग हैं धूप में बैठते हैं तो थोड़े से गर्म कपड़े पहने रहते हैं, उसके बाद उनमें थोड़ी सी भीतर से चपड़के से लड़ते हैं। जी, तो वो इसमें भाप स्नान काफी उपयोगी हो सकता है। वो क्यों हो सकता है इसमें बताइए? हाँ जी, देखिए इसमें जो अपना ये मैंने आपको पहले बताया है, जो ये आप जो बता रहे हो, जो जिसका विवरण आप कर रहे हो, ये भी एक त्वचागत रोग है। और त्वचागत मैंने बताया पहले भी आपको कि त्वचागत रोगों में ये बहुत ही श्रेष्ठ चिकित्सा पद्धति है। तो इसमें आप मतलब इसको ये देके, स्टीम देके, और उसको उस विकृति से हम निजात पा सकते हैं। मतलब छिद्र ब्लॉक हो जाते हैं और जब ये भाप देते हैं तो सारे छिद्र खुल जाते हैं। हाँ, रोम छिद्र खुल जाते हैं, पसीना छिद्र खुल के आता है, पसीने खुल के आ जाएंगे, और जो शरीर में रोम छिद्रों में जो टॉक्सिन का इकट्ठा होता है वो निकल जाता है पसीने द्वारा, और उसके बाद फिर जो भी हवा का है या कुछ भी है जो भी होगा, तो वो एकदम से शुद्धिकरण हो जाता है त्वचा का। जी डॉक्टर साहब, आपने बताया कि ये एक प्रक्रिया आपने बताई, और आप ये भी बताते हो कि इसमें बाहर से हवा नहीं लगनी चाहिए, या पेशेंट को डायरेक्ट पंखे की हवा में नहीं बैठना चाहिए, या डायरेक्ट बाइक चला के या खुली हवा में नहीं घूमना चाहिए, इसकी कितनी देर बाद तक, ये क्यों बताते हो आप? जी देखिए, इसमें जो बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो एक बार हाई हो जाता है, और फिर हम ठंडे पानी से नहलाते हैं। उसके बाद हम उसको ब्लड को रोकने का काम करते हैं, जो ब्लड वो थक्के का काम करता है, ब्लड को एकदम, ब्लड का बहाव है वो रोक देते हैं ठंडे पानी से। और फिर बॉडी का जो टेम्परेचर जो नॉर्मली लाने के लिए मैंने पहले बताया आपको कि उसमें बैठा देते हैं कुछ देर के लिए। तो इसलिए इसमें बाहर अगर सीधे जाएंगे तो वो बॉडी का टेम्परेचर बन नहीं पाएगा। जी डॉक्टर साहब, दूसरा प्रश्न ये था कि ये उपकरण तो अभी बाद में आए हैं प्राकृतिक चिकित्सा में, इससे पहले भी लोग किसी और तरीके से ट्रीट करते थे, तो वो कौन सा तरीका हो सकता है, या घर पे आम व्यक्ति करना चाहे जी, तो कैसे कर सकता है? जी देखिए, वैसे तो हम ये तो देखिए, ये उपकरण है जो स्टीम बॉक्स बोल रहे हैं, इसको केबिन बोल रहे हैं, ये हर किसी के पास तो अवेलेबल हो नहीं पाएगा। तो इसके लिए हम बताते हैं पेशेंट को, जब जाता है तो हम हमारे पास रोगी आता है, बाकी हम उसको एक अपना डॉक्टर बना के भेजते हैं, और वो हमें बताते हैं इसके अल्टरनेटिव जो बताते हैं कि इसका अल्टरनेट आप कैसे कर सकते हो। तो देखिए, इसमें आप घर पे आराम से इसको ले सकते हैं, लोकल स्टीम भी ले सकते हैं, फुल बॉडी स्टीम भी ले सकते हैं। तो फुल बॉडी स्टीम में क्या किया जाएगा, एक प्लास्टिक होता है, प्लास्टिक ले लें
और वो उसमें कुछ त्वचागत जैसे प्लास्टिक के भी कुछ कलर थेरेपी के अकॉर्डिंग, अगर आपको त्वचागत रोग है तो आप हरी पॉलीथीन ले लें, अगर आपको दर्द है, अर्थराइटिस वगैरह है आपको, तो आप रेड कलर वाली पन्नी ले सकते हैं। और बड़ी पन्नी लेके आप जितना आप अपना शरीर का घेरा बना के पूरे शरीर को लपेट लें और धूप में बैठ जाएं सन बाथ के थ्रू। अब सन बाथ भी ले सकते हैं और सन बाथ में वो पन्नी लपेट के और वैसे भी ले सकते हैं, या फिर वो भी नहीं है। अब देखिए जैसे धुंध है, कल से छाई हुई है यहाँ पे, तो इस धुंध में आपका अगला क्वेश्चन शायद मेरे को लगता है ये भी आप पुट अप कर सकते हो। तो उस दौरान हम कैसे लें, तो प्लास्टिक की वो कैरी वो अपने चारों ओर लपेट लें और फिर स्टीम ऐसे ही, ये ही स्टीम बॉयलर होगा। ऐसे जो डिजीज अकॉर्डिंग है वो आपको बीमारी के अकॉर्डिंग जो भी है वो इसमें क्वाथ वगैरह जो भी डालना है वो डाल के, और ये जो पाइप है इस बॉक्स से निकाल के और उसके नीचे लगा दें। तो स्टीम उसमें आएगी और स्टीम खिंडने का उसमें रहेगा नहीं, तो वो उसके अंदर अंदर स्टीम आएगी, पसीने आएंगे, पसीना से नहाना। जी डॉक्टर साहब, आपको पिछले 10-15 सालों का अनुभव है इस ट्रीटमेंट के बारे में। आपके अंडर से हजारों पेशेंट भाप सना लेके जा चुके हैं जी। तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा इसमें कि कितने पेशेंट ठीक हुए हैं, या कितने उन्होंने बताया कि हमें लाभ मिला है, या कितनों का कोई साइड इफेक्ट भी हुआ है? कुछ होते होंगे कि घुसते कि निकलने की कोशिश करते होंगे, हमसे सहन नहीं हो रहा, तो किस तरह का ये आपका अनुभव रहा है इसमें? जी, आपने बड़ा ही एक आभार वाला काम किया है मेरा प्रचार प्रसार कर रहे हो आप। तो जी देखिए, इसमें आपने पूछा कि कैसे क्या अनुभव रहा है, और मैं आपको बताऊंगा कि मैं बताऊंगा तो अतिशयोक्ति भी लगेगी, नहीं, अच्छी चीज़ बतानी चाहिए जी। तो इसमें क्या है कि मैंने अब तक धर्मवीर जी, मैंने अब तक 1000 मतलब 1200 से ऊपर पेशेंट मैंने ठीक कर चुका हूँ मैं इस नेचुरोपैथी में आने के बाद। मैंने पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि कुछ मैं स्वयं भी रोगी था, और मैं इसमें जब से योगी बना हूँ, जब प्राकृतिक चिकित्सा वाले भी योग का ही एक अंग है, तो इसलिए इसमें मैं आया हूँ। तो उसके बाद मैंने बहुत सारे पेशेंटों का मैंने वो किया है, उपचार किया है और ठीक किया है, और ऐसे ऐसे पेशेंट ठीक किए हैं जो मैं आपको, मेरे पास रिकॉर्ड है पूरा बाकायदा, मैं रिकॉर्ड दिखा सकता हूँ आपको। उसमें मेरे हजारों नहीं 1200-1300 के लगभग मेरे पेशेंट हैं, और उसमें ऐसे लाइलाज बीमारी वाले पेशेंट जो एम से रेफर, एम से PGI रोहतक से और जयपुर से बड़े बड़े हॉस्पिटलों से, जिसको नकार दिया डॉक्टरों ने, कहा जितनी सेवा करनी है उतनी कीजिए। और उसमें और एक और बताइए, देखिए मेरे गुरुजी, जब मैं भिवानी था उस दौरान डॉक्टर मदन मानव जी, उनका मैं बड़ा ही तहे दिल से आभार व्यक्त करता हूँ। मेरा जीवन संवारने वाले मेरे अजीज पूजनीय गुरु, तो उन्होंने इसके माध्यम से, उनके सहयोग से और उनके साथ भी मैंने बहुत सारे पेशेंट इसमें ठीक होते हुए देखे हैं, और मैंने स्वयं किए हैं, मतलब स्वयं यहाँ रह के भी मैंने पिछले 13-14 साल से मैं काम कर रहा हूँ। तो 13-14 साल पेशेंटों का मैं आंकड़ा लगा चुका हूँ इस पर, मतलब ठीक कर चुका हूँ। और इसमें जैसे इसमें एक और बताया, किडनी वाले पेशेंट का मैंने चर्चा नहीं की थी। किडनी वाले पेशेंट के लिए बहुत ही उत्तम ट्रीटमेंट है। भाप सना जी, किस तरह के किडनी? जैसे किडनी पेशेंट में मूत्र विकार एक वो रोग होता है, इसमें जिसमें रक्त का शुद्धिकरण वाला काम होता है इसमें। तो इसमें देखिए, जैसे इसमें जैसे बैठ गए किडनी के पेशेंट को काम होता है, पेशाब की दिक्कत हो जाती है उसको, मतलब पेशाब नहीं लगता, तो पेशाब का स्टोरेज होता है यूरिन का, तो उसको निकालने के लिए एक अल्टरनेट, एक शरीर का ही अपने 4 भाई मानने हैं हमने। तो 4 भाई, त्वचा, मूत्र मार्ग और एक श्वास प्रश्वास मार्ग और एक गुदा मार्ग। तो ये 4 मार्ग, जब मूत्र मार्ग अगर में विकार आ जाते हैं तो त्वचागत जो त्वचा को है, त्वचा को सक्रिय कर दीजिए। तो इसमें त्वचा को सक्रिय करके हम जो कार्य, मूत्र का जो कार्य जो होता है, पेशाब के द्वारा जो टॉक्सिन निकाल रहे हैं, तो वो हम इसके द्वारा निकाल सकते हैं, त्वचा द्वारा वो ही टॉक्सिन हम वैसे निकाल सकते हैं। तो ये भाप स्नान की थी पूरी साइंटिफिक विधि, जिसमें टॉक्सिन मैटर को, शरीर की गंदगी को, विजातीय तत्वों को बाहर निकाला जाता है। और डॉक्टर साहब कहते हैं अक्सर कि मैं सभी
रोग ठीक कर सकता हूँ। जी जी जी। लेकिन इसमें सभी पेशेंट ठीक करना कोई ज़रूरी नहीं है। जी जी। क्योंकि इस चिकित्सा पद्धति में आपका विश्वास होना बहुत ज़रूरी है, आपकी श्रद्धा होनी बहुत ज़रूरी है। तो टाइम लगता है, इसमें टाइम लगता है, टाइम लगता है, थोड़ा धैर्य पेशेंस रखना पड़ता है। तो डॉक्टर साहब ने एक अच्छी बात बताई कि किडनी की जो डिजीज है उनको भी इससे क्योर किया जा सकता है इस चिकित्सा के माध्यम से। तो दोस्तों आज हमने जाना भाप स्नान, स्टीम बाथ को, और इसके लिए मैं बहुत ही आभारी हूँ डॉक्टर भंवर सिंह कसाना जी का, जो इतनी इम्पोर्टेंट नॉलेज हमें दी, हमें बताया कि हम अपना स्वयं का उपचार कर सकते हैं इसके द्वारा, घर पे भी हम इसके द्वारा हम चिकित्सा ले सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास ये उपकरण हो, बल्कि हम सर ने जैसा कि बताया कि पॉलीथीन बाहर से लगा के उसके अंदर स्टीम डालकर भी हम भाप स्नान ले सकते हैं, स्टीम बाथ ले सकते हैं। और ये रोम छिद्र को हमारे खोल के पसीने के थ्रू हमारे टॉक्सिन मैटर को बाहर निकालती है। तो इनका हम बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हैं। वहीं साथ साथ सर हमारे साथ आए, उनका भी हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं। उन्होंने मेरे वाला काम उन्होंने आज किया है यहाँ पे, जो क्वेश्चन मैं पुटअप करता हूँ सर करने थे सर से, उनके जगह आज सर ने क्वेश्चन पुटअप किए हैं। वो जरूरी था क्योंकि आप ट्रीटमेंट ले रहे थे, तो क्वेश्चन पूछने वाला दूसरा होना चाहिए। और मैं बता दूं आपको, मैंने कपड़े पहन के अंदर बैठा था, लेकिन कपड़े पहन के नहीं बैठा जाता है, इसमें कपड़े उतार के बैठा जाता है, तो उसका भी ध्यान रखिए। वो सिर्फ सैंपल था, मैं अंदर बैठा था तो कपड़े पहन के, वो सिर्फ सैंपल था, बल्कि कपड़े नहीं होते हैं शरीर के ऊपर जब हम इसके अंदर बैठते हैं। तो सभी का धन्यवाद, थैंक यू। जी अरुण जी, आपका भी बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, जो आप भी एक न्यू टेक्निक के साथ आप हमारा प्रचार प्रसार कर रहे हो। तो आपका भी तहे दिल से धन्यवाद। ठीक है सर, धन्यवाद।